most merciful. Dear student friend Falwar, today we are going to discuss two assignments. Tess as a Pure Woman by Thomas Hardy and the concept of Methodism in Adam Beach. To what extent George Eliot has infused in her novel the concept idea of Methodism in Adam Beach. Discuss Methodism in Adam Beach. Discuss idea preaching of Methodism in Adam Beach. So examiner can ask question various way. You have to pick up the thesis statement, and after picking up thesis statement, you have to write down according to the thesis statement. You have to include supporting detail. You have to make coherent ideas. You have to infuse supporting details related to the topics. You are not going to deviate from the topic. Since he is talking about the Methodism in Adam Beach, you are talking about the Puritans. You are talking about the Roman Catholicism. So these things are not related to, because it's a new, you know, sect in the Christianity. We have to discuss the founder of the Methodism. We have to discuss idea related to Methodism, and especially she has infused in the novel where you find the idea of Methodism, where she preached to the Sith Beat, and why she preached to the Hattie Sorrell, and where she goes in a way to preach in Hayslope. To what extent her preaching influencing, changing the idea and outlook of the people, and why she stopped preaching religion of the Methodism. वो उसने क्यों जवान की थी Methodism को, अचानक वो फिर छोड़ क्यों गई, क्या प्रॉब्लम थी, पॉलिटिकल बैकग्राउंड क्या चल रहा था, सेटिंग क्या थी, किस वक्त लिखा था, क्यों लिखा था, Methodism क्या था, Methodism का मजहब कैसे आया था, सेक्ट कैसे आया था, किसके अंदर डेवलपमेंट हुई थी, इसका बानी कौन था, और उस बानी ने, उस फाउंडर ने, उन मीटिंग्स ने क्यों रोक दिया फीमेल को कि वो प्रीच ना करें, क्या प्रॉब्लम्स आ रही थी, कब की सेटिंग थी, क्या चल रहा था. वी हैव टू डिस्कस ऑल रिलेटेड टू द Methodism. ये सारी चीज़ें हमने उसके अंदर डिस्कस करनी है, ताकि एग्जामिनर की सेटिस्फैक्शन हो जाए कि बच्चे को कुछ आता है, उसने कुछ पढ़ा है. सिंस वी हैव टू डिस्कस ऑल दीज आइडिया, dear student, we've got one assignment from US and second assignment from PU. Since we are teaching both course, we try our level best to accommodate our two student, two universities, especially University of Sargodha and Punjab University. So today we are going to discuss Tess as a Pure Woman. And after discussing Tess as a Pure Woman, we'll be talking about Methodism, concept of Methodism in Adam Beach. Let's start. Dear student friend Falwar, you're listening to the voice of Sarana. Our contact number is 0305-631-9464. Let's discuss. Discuss Tess as a Pure Woman. टेस के बारे में कहा जाता है कि टेस जो थी वो एक प्योर वोमेन थी. टेस इज अ प्योर वोमेन. डिस्कस. यू हैव टू प्रूव वेदर टेस इज अ प्योर वोमेन और शी इज अनचेस्ट. क्या वो चेस्टफुल थी, अनचेस्ट थी, अपनी वर्जिनिटी लॉस करने के बाद, चेस्टी लॉस करने के बाद, डिसऑनर होने के बाद, रेप्ड होने के बाद, क्या फिर भी वो एक प्योर वोमेन है? हाउ एंड व्हाट इज द कंसेप्ट ऑफ द विक्टोरियन सोसाइटी, वेदर विक्टोरियन सोसाइटी एक्सेप्ट शी इज अ प्योर वोमेन. क्या वर्जिनिटी और चेस्टी लॉस होने के बाद क्या एक औरत प्योर वोमेन कहला सकती है? सो लेट्स डिस्कस. आए इस आइडिया को डिस्कस करते हैं और इसको डीकंस्ट्रक्ट करते हैं कि इसके पीछे क्या है. वी लेट्स एनालाइज दिस प्रॉब्लम. कोर्स ऑफ द इवेंट एज हैपेंड इन द नावल. हमने देखा कि जैसे नावल स्टार्ट हुआ, जैसे कि विक्टोरियन सोसाइटी बटी हुई थी, अपर, मिडल और लोअर. हमारी जो प्रोटैगोनिस्ट है,
थॉमस हार्डी की जो प्रोटैगनिस्ट है टेस्ट ऑफ डियर ब्रेविल के अंदर, जो हमारी टेस्ट है, जो प्रोटैगनिस्ट है, वो लोअर क्लास से ताल्लुक़ रखती है। अपर क्लास का है एलिक, जो कि एक याश और लेडी किलर इंसान है। और यहाँ पे हमारे पास एक टेस 16 ईयर ओल्ड है, खूबसूरत है, अट्रैक्टिव है, यंग है और बिल्कुल ज़माने की जो पचीदगियाँ हैं उनसे नावाकफ़ है। उसकी मदर ने उसे नहीं सिखाया कि जो अरिस्टोक्रेटिक नवाब होते हैं वो इज़्ज़त के साथ खेल के छोड़ देते हैं फीमेल को। अब ये सारी पचीदगियों का उसे नहीं पता और उसकी मदर उसे भेज देती है एक डर्बे विल्स, एक फैमिली रहती है जो कि एक अरिस्टोक्रेटिक रिच क्लास है, उस अपर क्लास के पास। उसकी मदर अंधी है और उसने, उसका पोल्ट्री फार्म है वहाँ पे, और वहाँ पे वो उसको, उसकी ब्यूटी को भांप लेता है और उसको चाह रहा था कि वो उसको सड्यूस करेगा। अल्टीमेटली उसके घर जाता है, मदर उसे तैयार करती है, कहती है कि ये तो एक अच्छा मौका है मेरी बेटी के लिए कि वो एलिक जो है वो उससे शादी कर ले। उसे बताती है कि वो इस तरह उससे एडवांस होता हो रहा है उसकी तरफ, तो वो कहती है कि बेटर अपॉर्चुनिटी है कि मैं वो अपनी बेटी को और तैयार करके उसके साथ भेजती है। और हम देखते हैं कि अल्टीमेटली सेक्सुअल असल्ट के बाद रेप होता है उसका। इसके बाद विक्टोरियन सोसाइटी के पास उसके लिए कोई जगह नहीं है। विक्टोरियन सोसाइटी उसे कहेगी, उसके लिए उसको नाम देगी विक्टोरियन सोसाइटी, जो कि कन्वेंशनल सोसाइटी थी, और वो उसे नाम देती है इम्प्योर वोमेन, क्योंकि अब वो इम्प्योर हो चुकी है, बच्चे को जन्म दिया है, इलिजिटिमेट चाइल्ड जो है उसको जन्म दिया है। इवन के उसको जहाँ पे अच्छे लोगों को दफन किया जाता है उसे वहाँ पे बरी नहीं किया जाता, उसे सिनर की जगह पे बरीड किया जाता है। सो शी इज़ नॉट गिवन प्रॉपर यू नो अ प्लेस टू बरी हर चाइल्ड। सिमर की जगह मिलती है बच्चे को, विक्टोरियन सोसाइटी जो है बिटरली रिएक्ट करती है कि शी इज इम्प्योर वोमेन, कि ये प्योर वोमेन नहीं है, शी हैज़ लॉस्ट हर चेस्टी, शी हैज़ लॉस्ट हर ऑनर एंड नो मोर रिस्पेक्टेड गर्ल, नो रिस्पेक्टेड नहीं रही, एक इलेजिटिमेट चाइल्ड को जन्म दे दिया है, इलेजिटिमेट रिलेशन में रही है और इसके साथ इसके ताल्लुकात भी ठीक नहीं रहे हैं। ये औरत पैशन में बह कर इसने अपनी चेस्टी लॉस कर ली है एंड शी इज नॉट, शी इज नॉट प्योर वोमेन, ये प्योर वोमेन नहीं है। अब यहां पे थॉमस हार्डी इस चीज को नहीं मानता, वो टिपिकल जो विक्टोरियन आइडियाज है उनको क्या करता है, रिजेक्ट करता है और टेस को एक प्योर वोमेन मानता है। वो कहता है कि जिस्म की चेस्टी, वर्जिनिटी का लॉस होना, जिस्म के साथ जिस्म की और प्योरिटी है और सोल की और प्योरिटी है, वो इन दोनों के दरमियान एक डिस्टिंक्शन आपको बताता है, इन दोनों के दरमियान एक डिस्टिंक्ट रिलेशन जो है, जो इन दोनों में डिफरेंस है उसको शो करता है, हम उसको देखेंगे। विक्टोरियन सोसाइटी इसको बिटरली रिजेक्ट करती है, हम सारे पॉइंट लिखेंगे किस तरह से विक्टोरियन सोसाइटी जो है वो रिजेक्ट करती है। विक्टोरियन सोसाइटी बिटरली रिजेक्ट टेस, रिजेक्टेड, किसकी फॉर्म में रिजेक्ट करती है, हम वो सारे पॉइंट बताएंगे। एक तो ये है पॉइंट कि नॉट अलाउड टू बरी चाइल्ड, उसे इजाजत नहीं है कि वो बच्चे को वहां पे बरीड करे जहां पे उनके अच्छे लोग बरीड हैं, दफन करे। दूसरा पॉइंट, रिजेक्टेड हर, प्रीस जो है वो भी उसे लाइक नहीं कर रहे, उसके बच्चे को बैप्टाइज नहीं किया जाता, नो बैप्टाइज्ड, उसको बैप्टाइज भी नहीं किया जाता, वो खुद ही बेचारी करती है, दफन भी खुद करती है, यानी बहुत सारे प्रॉब्लम्स जो हैं वो सफ़र कर रही है। लेकिन यहाँ पे थॉमस हार्डी रिजेक्ट करता है इन सारी वैल्यूज़ को, जो कि फेक वैल्यूज़ हैं, जो कि सुपरफिशियल वैल्यूज़ हैं, दीज आर द सुपरफिशियल वैल्यूज़। इंसान वो नहीं होता जो आपको नज़र आता है, इंसान समथिंग मोर है इससे।
सिगमंड फ्रायड ने जब साइकोअनालिसिस ड्रीम ऑफ इंटरप्रिटेशन और साइकोअनालिसिस थ्योरी दी थी तो उसने बताया था कि मैन इज नॉट व्हाट यू सी, मैन इज नॉट व्हाट यू सी इन फ्रंट ऑफ यू, मैन इज व्हाट ही और शी हाइड्स, व्हाट ही हाइड्स। इंसान असल वो होता है जो वो छुपा रहा होता है, जो उसने छुपाया हुआ है अंदर, जो दिमाग के अंदर चल रहा है वो असल माइंड है, वो असल इंसान है। उसको फाइंड कर रहे थे लोग मॉडर्न लिटरेचर के अंदर, आप देखें तो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस, इंटरनल मोनोलॉग। अब यहाँ पे हार्डी भी जो है एक सुपरफिशियल जो वैल्यूज हैं, विक्टोरियन वैल्यू सोसाइटी बटी हुई, डिवाइडेड सोसाइटी, ठीक है, मेल डोमिनेट सोसाइटी। इंसान मेल जो है वो जो मर्जी करके आ जाए घर वो ठीक है पाक है, फीमेल जो है एक नाइट भी अवे रहे वो क्या हो जाती है, अनचेस्टफुल हो गई लोगों के सोसाइटी के लिए, ठीक है। ये लेटर विक्टोरियन जो है मोस्टली उसकी फीमेल जो है ये ऐसा रिएक्शन दे रही थी कि भाई क्या मसला है, मेल जहां मर्जी से चला जाए, मेल जो है चेस्ट है, फीमेल एक नाइट भी कहीं पे चली जाए तो फीमेल अनचेस्ट होगी। व्हाई वी हैव डबल स्टैंडर्ड। एंड जॉर्ज एलियट शी स्टार्टेड आस्किंग सेम क्वेश्चन एंड टॉक अबाउट यू नो जॉर्ज, टॉक अबाउट जॉर्ज एलियट मिल ऑन द फ्लॉस। मैगी और टॉम जो है वो ब्रदर सिस्टर हैं और स्टीफन गेस्ट जो होता है वो लूसी उसकी जो कजन होती है उसका मंगेतर होता है। स्टीफन गेस्ट बड़ा अट्रैक्टिव है, चार्मिंग है और वो उसको बोटिंग पे ले जाता है, वो बोटिंग दूर निकल जाती है, एक नाइट जो है कुछ नाइट वो बाहर स्पेंड करते हैं। जब वो वापस आती है मैगी तो सारे लोग पहले उसकी इज्जत कर रहे होते हैं, एक रिस्पेक्टेड विक्टोरियन खानदान से ताल्लुक रखती थी टुलीवर, मिस्टर और मिसेज टुलीवर की वो बेटी थी। अब जैसे वापस आई तो विक्टोरियन सोसाइटी ने उसे कहा प्रोस्टिट्यूट, उसे कहा कि सेक्सुअल लेडी है, उसे मतलब एक प्रीस्ट ने घर रख लिया तो उसे वहाँ से भी निकलवा दिया। लोग कहते हैं शी इज़ अ वाइफ ऑफ द ऑल पीपल, शी इज़ अ मिस्ट्रेस ऑफ स्टीफन गेस्ट, शी स्पेंड इलेजिटिमेट रिलेशन, शी बिन इलेजिटिमेट रिलेशन, शी हैड अलॉपमेंट विद द गाय स्टीफन गेस्ट। तो उसे बहुत सारे वो नाम देते हैं, उसके ऊपर भी वो बड़ा ह्यू एंड क्राई करती है, वाई यू पीपल कॉल female if she just one night away from house, why you call she's unchasteful, she's having same feeling at male। muscle power ke alawa kuch bhi taaqatwar nahi hai, kuch bhi strength nahi hai male ke paas, muscle power hi hai na uske paas, uske alawa male aur female same hi hai। to wo kehti hai ki wo is pe bada hue and cry karti hai ki why we people are considering female inferior। अब यहां पे भी थॉमस हार्डी वही पॉइंट उठा रहा है, वो कहता है कि टेस जो है वो प्योर वोमेन थी, टेस जो है वो प्योर थी, कैसे प्योर साबित करेगा, लेट्स सी। थॉमस हार्डी आपको बताता है कि प्योरिटी दो तरह की होती है, लेट्स सी कैसे प्योर वोमेन साबित करेगा। थॉमस हार्डी कहता है कि टेस प्योर थी, एक होती है प्योरिटी ऑफ बॉडी, एक होती है प्योरिटी ऑफ माय सोल। अब ये जो दो पॉइंट है बड़े ठोस किस्म के हैं, प्योरिटी ऑफ सोल। अब इन दोनों को हमने पूरा नावल इसके अंदर आ जाएगा, सरगोधा यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट अगर इसको पढ़ लें अच्छी तरह से, जोन्स यूनिवर्सिटी में ये मौजूद है, अगर ये मेरा लेक्चर सुन रहा है कोई, आई रिकमेंड देम फॉलो दीज पॉइंट। अपनी असाइनमेंट को पढ़ें, आपके पास जो लिटरेचर मौजूद है उसको पढ़ें नावल को एक दफा, लेकिन ये पॉइंट उसके अंदर जरूर शामिल करें। अच्छा जी, आपने यहां पे डिस्कस करना है कि प्योरिटी ऑफ बॉडी क्या होता है, हम कहां फाइंड करते हैं कि प्योरिटी ऑफ बॉडी कहां पे लॉस हुई है। मतलब एलिक जो है फर्स्ट टाइम उसको सेक्सुअली असर्ट करता है, हम देखते हैं कि सेक्सुअली असल्टमेंट असल्ट हो रही है, सड्यूस हुई,
मदर से डिस्कस किया, भाई मेरे साथ ये हो रहा है। मदर ने कहा कि ये तो बेटर अपॉर्चुनिटी अवेल करो, उसे इन चीजों का नहीं पता। अल्टीमेटली वो घोड़े पर उसको जब वो लेकर जाता है जंगल में, तो जंगल में डेफिनेटली एक यंग वोमेन है, एक यंग फीमेल है और यंग मेल है, और वो उसकी सेडक्शन में आ गई, वो उसे सड्यूस कर लिया, उसके नेचुरल है। हार्डी इसको एक्सेप्ट करता है कि मेल और फीमेल जो है, क्योंकि उसकी वो खुद कहती है कि मैं सड्यूस हो गई, वो एक्सेप्ट करती है कि आई वॉज सड्यूस्ड बाई द एलिक ने मुझे सड्यूस कर लिया, हम दोनों सड्यूस हो गए। कैसे सड्यूस हुए? कि दोनों यंग हैं, ये मेल है ये फीमेल है, एंड दे आर इन द जंगल, दे आर अलोन, एंड इट इज अ डीप जंगल, एंड ओवर देयर दे अल्टीमेटली शी गॉट वार्म एंड शी इज एक्चुअली अब्यूज्ड एंड सड्यूस्ड बाय द एलिक ने उसे सड्यूस कर लिया। नेचुरल था, इट हैपेंड, ये हुआ। लेकिन वो चाहती नहीं थी ये सारा कुछ हो, बट शी सेक्सुअली अब्यूज्ड एंड सड्यूस्ड एंड शी वॉज ओनली 16 ईयर ओल्ड, और मदर ने कुछ पॉइंट बताए भी नहीं थे इस तरह के, मेल इस तरह के होते हैं ये ऐसा कर सकते हैं। तो शी इज, वो कहता है कि शी लॉस्ट हर चेस्ट्री, उसकी चेस्ट्री लॉस होती है, वर्जिनिटी लॉस होती है, इज्जत वो अपनी खो बैठी है, लेकिन वो सब फिजिकल था, इट वॉज ऑल फिजिकल। ये क्या था? फिजिकल या बॉडीली हम कह सकते हैं कि वो चेस्ट नहीं थी, चूंकि वो इन चीजों से गुजर रही थी। एक तो वो यंग थी और ऊपर से जंगल था, और सड्यूस और अब्यूज हो गई किसकी तरफ से? एलेक की तरफ से। एलेक उसे कर गया अब्यूज, क्योंकि उसको अपॉर्चुनिटी थी, वो भी यंग थी, वो भी यंग था, और अल्टीमेटली दे हैड अ लोनलीनेस एंड अल्टीमेटली डीप जंगल, एंड ओवर देयर शी नेचरली दे बिन सड्यूस्ड। ये तो होगी फिजिकल प्योरिटी उसमें नहीं थी, लेकिन सोल की प्योरिटी मौजूद थी। सोल की प्योरिटी क्या होती है? कि वो सच बोलती थी। मतलब कहां कहां उसने सोल की प्योरिटी दिखाई है? पहले तो उसने अपनी मदर से डिस्कस किया कि उसके ऊपर सेक्सुअल असल्ट हो रहा है, ठीक है। मदर ने उसको कुछ नहीं बताया आगे से, बल्कि तैयार करके साथ भेज दिया। मतलब उसने बताया कि मेरे साथ ऐसे हो रहा है। फिर हमने मजीद देखा कि जब वो डेयरी फार्म में काम करती है, वहां वो एंजल क्लेयर से मिलती है। एंजल क्लेयर जो कि प्रीस्ट का, पादरी का बेटा है, और वो प्योर चाहते हैं रिश्ते, रिलेशन भी, तो उसे उसने बताया कि वो उसके काबिल नहीं है, शी इज नॉट एबल टू बी मैरिड। इवन कि उसने खत भी लिखा, छुपाया नहीं उसने, इवन के सारी डिटेल्ड हिम कि मेरे साथ भाई ये हुआ है। अगर वो प्योर सोल ना होती तो वो छुपा सकती थी, हाइड कर सकती, लेकिन उसने बताया, उसने अपनी मदर को भी बताया, ठीक है। किसी से उसने छुपाया नहीं, उसने हर चीज डिस्कस की है कि ये मेरे साथ ऐसा है, ये वैसा है। जो उसकी सच्ची फीलिंग थी वो उसकी मौजूद थी। हम कह सकते हैं शी वॉज अ प्योर वूमेन ऑन द बेसिस ऑफ दीज पॉइंट, कि वो सारा कुछ सच बताती है, अपने मतलब अपने हस्बैंड को भी सच बताती है, मदर को भी सच बताती है, घर में जो होता है वो सब बताती है, और वो बताती है मशरब भी अच्छा देती है उसको, कहती है कि मेरे मरने के बाद लीजा लू से शादी कर लेना, इवन वो क्योंकि वो प्योर है, वो बिल्कुल तुम्हारे काबल है। तो जो भी बात करती है हम देख रहे हैं कि वो मटीरियलिस्टिक नहीं है। इवन के वो, हमने देखा कि शी इज प्रेग्नेंट, सेक्सुअली अब्यूज्ड, ठीक है, चाइल्ड सारो जिसका नाम रखती है, उसकी डेथ हो जाती है, उसको मतलब उसको बरी भी नहीं करने देते वो, दे डू नॉट अलाउ टू बरी इन द गुड पीपल। हमने देखा कि जहां पे अच्छे लोगों को दफन किया जाता है, दे डू नॉट अलाउ टू बरी देम, उन उसको वो दफन भी नहीं करने देता पादरी इसको वहां पे।
तो ये भी एक इशू है कि वो उसको इतना यानी बुरा समझते हैं कि विक्टोरियन सोसाइटी का जो रिएक्शन है वो बताया गया। वो कहता है जी विक्टोरियन सोसाइटी बिल्कुल झूठी है, टिपिकल है, सूडो है, और वो शेम है, और वो क्या है, वो सुपरफिशियल है। उनके जो बनाए हुए मेथड हैं वो बिल्कुल बेस्ड ऑन लॉजिक रीजन नहीं है। दो तरह की प्योरिटी होती है, एक होती है माइंड की प्योरिटी, एक होती है फिजिकल। फिजिकल लेवल पे चूंकि वो सड्यूस हो गई थी, यंग थी, नेचुरल था सब कुछ, इन्वायरमेंट ऐसा बन गया था, वो सड्यूस हो गई। लेकिन प्योर सोल की प्योरिटी मौजूद है, उसने जो उसके साथ हुआ उसने अपनी मदर को बताया, उसने अपने घर में बताया, उसने इवन अपने हस्बैंड को भी बताया, और एलिक से भी उसने कोशिश की बचने की, लेकिन वो नहीं बच सकी क्योंकि सिंस शी हैड इकोनॉमिकल इश्यूज एंड शी हैड टू फीड हर होम फेलोज एंड शी सेक्रीफाइड हर चेस्टी, हर वर्जिनिटी, हर लॉ, हर ऑनर्स, और उसको वो कुर्बान करनी पड़ी अपनी इज्जत। क्रिटिक जो हैं, कुछ क्रिटिक जो हैं वो एडवर्स व्यू देते हैं, वो कहते हैं नो। कुछ चीजें जो हैं वो बड़ी यहां पे टेस्ट का कहीं कसूर है। पहली तो बात ये है कि उसने स्ट्रॉन्गली रिएक्शन नहीं दिया जब वो उसे उसको किस कर रहा था, उसके ऊपर उसे शट अप कॉल देनी चाहिए थी। फर्स्ट टाइम व्हेन एलिक ट्राई टू किस हर शी मस्ट शो हर बिटर रिएक्शन। उसको एक शट अप कॉल देनी चाहिए थी, उसको रोकना चाहिए था, उसने रोका नहीं। तीसरा, जब उसे पता है कि ऐसा हो सकता है तो जंगल में सफर करने की क्या जरूरत थी उसके साथ अलोन, पता है ऐसा इंसान है तो अल्टीमेटली वार्म डिजायर में फ्लो कर गई, तो क्या जरूरत थी उसके साथ अलोन सफर करने की, घोड़े पे बैठने की, और बहुत सारे वो पॉइंट उठाते हैं। और अल्टीमेटली वो कहते हैं कि जब उसने उसको सेक्सुअली अब्यूज़ किया था, प्रेग्नेंट हुई, दर बदर हुई, और उसके साथ तबाह बर्बाद हुई, बहुत सारे मसले मसाइल बने, तो फिर एलिक की तरफ जाना, एलिक जैसे इंसान की तरफ मुड़कर जाना नॉट पॉसिबल लॉजिकली, ये भी ठीक नहीं है, ये भी एक वीक करेक्टर की निशानी है। एनी हो, ये क्रिटिक्स के पॉइंट्स हैं, ये आप लिख सकते हैं, आपकी बुक के ऊपर मौजूद हैं। टेस्ट वॉज चेस्ट एंड इंटेंशंस, इमोशंस एंड फीलिंग्स, ये सारी आपने डिस्कस करनी है कि वो इंटेंशनली ठीक थी, इमोशन उसकी ठीक थी, फीलिंग लोगों के बारे में ठीक थी, एम्बॉडीमेंट ऑफ लव एंड सेल्फ सेक्रीफाइस, किसके लिए ऑनर को कुर्बान किया उसने, अपने होम फेलो के लिए। होम फेलो थे ना जो मर रहे थे भूखे, पैसों की जरूरत थी, तो पैसों के लिए औरत जो है हर फॉर्म में वो कुर्बानी देती है, सेक्रीफाइस औलाद को, औलाद के लिए, ठीक है, सिबलिंग के लिए, ब्रदर्स के लिए, पेरेंट्स के लिए, ठीक है, सिस्टर्स, दूसरे घर वालों के लिए, अक्सर जो है औरत कुर्बानी देती है, और उसने कुर्बानी दी, तो वो एम्बॉडीमेंट थी किसकी, उसकी इंटेंशन ठीक थी, उसकी इमोशन ठीक थी, उसकी फीलिंग ठीक थी, और वो एक अलामत थी किसकी, लव की, सेल्फ सेक्रीफाइंग। कॉज ऑफ हर सेडक्शन एंड कॉज ऑफ हर सेकंड सरेंडर टू द एलिक, यहां पे कुछ लोग क्रिटिसाइज करते हैं कि पहले वो रेप्ड एंड सड्यूस्ड,